घर में अगर पार्टी हो और पार्टी बॉक्स ख़राब हो तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। आज एक कस्टमर हमारे यहाँ आते हैं, उन्होंने बताया कि 2-3 दिन के बाद उनके यहाँ कुछ प्रोग्राम है और उनका ये पार्टी बॉक्स बज नहीं रहा है। हमने उसको चेक किया, चेक करने के बाद सारी खराबियाँ मालूम पड़ी और उनसे 1-2 रोज़ का समय लिया। समय लेने के बाद हमने उस पार्टी बॉक्स को रिपेयर कर दिया और रिपेयर करने के बाद पूरे तरीके से कस्टमर को बजा के चेक कराया। और जैसे कि आप ये देख रहे हैं, पावर सप्लाई है, ये मदरबोर्ड है, सारी चीज़ें इसकी खोलनी पड़ी थी। खोलने के बाद ही ये रिपेयर हुआ, मगर हाँ, रिपेयर होने के बाद ये सक्सेस भी हुआ। और हमारे यहाँ सोनी का, JBL का, ब्लॉपंग का, LG का, किसी भी कंपनी का पार्टी बॉक्स, एम्पलीफायर, होम थिएटर, सारी चीज़ें रिपेयर हो जाती हैं। अगर आपके भी ऑडियो सिस्टम में, किसी पार्टी बॉक्स में और आपके होम थिएटर में, टावर में, किसी भी चीज़ में अगर कोई किसी भी तरीके की कोई दिक्कत है, कोई ख़राबी है, तो दिए हुए फ़ोन नंबर पर आप फ़ोन करके सारी जानकारी ले सकते हैं और हमारे सर्विस सेंटर आइए। तेरे नाम करा दूं उड़ के देखे जो कोई तुझको कान पे उसके चार लगा दूं। जी भर के नाच ले बेबी शैंपेन के शावर में। यार तेरे का फैन मिनिस्टर बैठा है जो पावर में। जूतों के नीचे कहे तो बढ़ जाऊं डीजे। बाल आ गए कैसे कराया से Take the free hair test. पुराने हुक्म रिक्वेस्ट न कर, नची जा बेबी रेस्ट न कर। पेशेंट हूँ तेरे हुस्न का, पेशेंस मेरी टेस्ट न कर। डीजे आले गाना बजा दे, जून सब भी कह रही है, बाकी पूरी कर दूंगा मैं, कोई कसर जो रह रही है।